हेलो दोस्तों सर्दी का मौसम भला किसे नहीं पसंद, पर जब बात ठंड के मौसम की हो ही रही है तो जुकाम होना तो लाजमी है। और जुकाम में अक्सर हम छींकते तो सभी हैं। तो चलिए जानते हैं छींक से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को। दोस्तों, जब हम छींकते वक्त एयर बाहर छोड़ते हैं तो उस एयर की स्पीड लगभग 150 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, जो कि एक एक्टिवा स्कूटी की टॉप स्पीड से भी काफी ज्यादा है। अगर आप हद से ज्यादा जोर से छींकते हैं तो आपकी पसलियां भी चटक सकती हैं, इसलिए आगे से जरा संभल कर छींकना। अगर आप चीख को रोकने या दबाने की कोशिश करते हैं तो आपके दिमाग की या गर्दन की नस फट सकती है, इसलिए चीख को दबाने या रोकने की कोशिश कभी मत करना। वैसे तो हम आंख खोलकर छींक नहीं सकते, पर अगर आप आंख खोलकर छींकने की कोशिश करोगे तो आपकी आंखें भी निकल सकती हैं, इसलिए बी केयरफुल। वैसे तो हमारा हार्ट जन्म से लेकर मृत्यु तक धड़कता ही रहता है, पर आपको सुनकर हैरानी होगी कि छींकते वक्त हमारा दिल 1 मिलीसेकंड के लिए रुक जाता है। दैट्स अमेजिंग। क्या आप इससे पहले इन सभी फैक्ट्स के बारे में जानते थे? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।